हे गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। इस वीडियो में पीसी बिल्ड देखिए विथ आसूस पार्ट्स। आसूस का ही कैबिनेट है, मदरबोर्ड है, पावर सप्लाई है और भी ऑलमोस्ट आसूस का ही सब कुछ है। तो मदरबोर्ड जो है दोस्तों, मैक्सिमस डार्क हीरो, आसूस ROG मैक्सिमस डार्क हीरो, काफ़ी कॉस्टली मदरबोर्ड। और जो रैम है ट्राइडेंट की है, SSD आपको देख रही है सैमसंग की। लेकिन जो ये कैबिनेट है ये खास है दोस्तों, ये है आसूस का स्पेशल एडिशन कैबिनेट AVA02 और लुकिंग वाइज काफ़ी कूल लग रहा है। यहाँ पर कूलिंग के लिए स्पेशली आसूस का ही 360 AIO इवेंजिलियन ब्रांड का यहाँ पर, और काफ़ी कूल इसे बिल्ड। आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। प्रोसेसर हमने इंटेल का i9 14 जनरेशन लिया है। अब पावर सप्लाई आप देख रहे हैं आसूस का थॉर 1600 वॉट एंड कुछ इस तरीके से ये पीसी बिल्ड। आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक करें। और जो ग्राफिक कार्ड है ये है 4090 लिक्विड कूल्ड, आसूस का ही है। काफ़ी कॉस्टली ये पीसी होने वाला है और लुकिंग वाइज भी कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।